सेक्शन 66 जी सर पूरी तरह रख दो वो तो सिर्फ कहते हैं ना कि आप सबमिट कर सकते जी माय लॉर्ड आई विल जस्ट एक्सप्लेन हाउ व्हाई आई एम सेइंग दैट सो माय लॉर्ड इट्स सेइंग उससे ऊपर वाला माय लॉर्ड सेक्शन है सेक्शन 65 जो कि विड्रॉल की बात करता है ठीक है सर देन दे आर वैलिडली नॉमिनेटेड कैंडिडेट्स देन सर 66 सेज अ कंटेस्टिंग कैंडिडेट बिफोर सीकिंग अलॉटमेंट ऑफ अ प्रिस्क्राइब्ड सिंबल नाउ आई विल स्टॉप एंड गो टू द इलेक्शन प्रोग्राम सो इन द इलेक्शन जस्ट फिनिश रीडिंग इट पढ़ तो लेना जी I'm sorry, sir. I know that I should read the whole section before. I apologize. A contesting candidate... 65 to 66. Okay, sir. A validly nominated candidate may, by notice in writing, signed by him and delivered to the returning officer on or before the withdrawal date, either by the candidate himself or by an advocate authorized in writing by the candidate, withdraw his candidature. This is a different thing. This is candidature being withdrawn. We can, bilkul. That's not the case before us. Hamari nomination ki baat. It's not the case before us, sir. I agree. 66 pe. Achha. A contesting candidate before seeking allotment of a prescribed symbol shall file a declaration before the returning officer about his affiliation with a particular party, if any, along with a certificate from the political party showing that he is that party's candidate from the constituency. Now, my lord, may I make my submission on this section? I just have a clarification. Sir. Before you do that, can you just clarify? Sir. Because when I read this, which is this document, the statutory declaration, at page, there are two documents, D and F, E, D and E. D and E, sir. Now, I see an apparent contradiction between the two. Which one, I mean, in this sort of situation, I would imagine that there should not be. The statute declaration should state the same thing as the certificate. Absolutely so correct. How now I'm a returning officer, what do I do with this form? Sir, main iska answer, should I just reject it? You can't contest okay, elections. So that was one option. What is to be happened then? So would I just add to that question? So the returning officer has before him a certificate of a party, yes, and the rest is a self-styled document of the candidate himself. So there is the third party intervention is the party certificate. Sir, self-styled नहीं है वो section 66 उसको मतलब उस आदमी ने कहा है ना पार्टी ने तो कोई सपोर्ट नहीं किया इस बात को क्योंकि उसने वो भी नहीं लगाया ना. Agreed, sir. Agreed. I've got my lord's point that affidavit is not issued by the political party. But it's required to be issued. Sir, no, it doesn't. Does the law attend to this sort of discrepancy or you have to use intelligence or whatever? Sir, so iska the way that this was then treated, sir, is which is what I've been kind of repeating, is that the ECP / RO went with the very last request, which in which he goes to independent land. So he drops all of this. Why didn't you look at the Form A that was filed and the nomination, that the declaration that they've given in the Form A as a first step rather than going to the last step? Even if you were to go to the last step, that is N. Can I just try to get... No, my lord, the last step is his request for allotment of symbol as independent. But he also makes that, and I treat that as the last one, sir. Agar conflict my nazar aa raha tha to pehle the form A kyun nahi dekha, wo bhi to declaration lagi hui hai na jo aapne A mein aur B mein dikhaye hain document. Bilkul ji, bilkul. To wo pehle dekh ke wahan se clarify kyun nahi kiya? Sikandar sir, ek second please. Sikandar sir, jahan tak main samajh pa raha hu, ho sakta hai ye aisi general baat puch raha hu, isko chhod dijiye, koi bura na mane sir mere sawal se. एक शख्स किसी से शादी करना चाहे, उसकी अपनी चाहत है, लड़की को भी रजामंद होना चाहिए, तो दोनों बातें होंगी ना. इधर तो एक वो अपनी वाबस्तगी स्टैट्यूट डिक्लेरेशन में अगर एक चीज़ एक बता रहे हैं जी,
हो सकता है सियासी पार्टी चाहे कि नहीं आप मेरे कैंडिडेट बनो, तो ये तजाद जो आ गया है, जो आना असूलन तो नहीं चाहिए है ना, आइडियली नहीं में तो वही होना चाहिए था, आप सर्टिफिकेट भी उसी का लगाओ, बात ही खत्म हो गई। अब जब ये तजाद जो आपने नहीं बनाया मगर कैंडिडेट ने खुद बनाया, एक तो होता है ना कि आपने ज़बरदस्ती उसको कहा तो मैं नहीं मानता हूँ, ये उन्होंने एक तरफ कहा कि मैं फलां पार्टी से मुंसलिक हूँ नज़रियाती से, और मगर सर्टिफिकेट नज़रियाती का नहीं लाते हैं, पीटीआई का लाते हैं, डिक्लेरेशन में पीटीआई का तस्करा नहीं करते नज़रियाती का करते हैं। कानून में कोई ऐसी शिक है जो इस तजाद का सलूशन बताए? सर मेरा यस 67(3) नहीं, कल जो पढ़ा गया था 240 डिफिकल्टी वाला सर, वो तो एक और बात, वो तो एक रिमूवल का तो कोई आंसर नहीं। देखिए नहीं नहीं आंसर है, जरा एक सेकंड सर, 67(3) में है। देखिए वो डिफिकल्टी वाला जो बात है ना, वो तो एक कैंडिडेट के लिए आप सदर पाकिस्तान को तो नहीं लिखोगे ना, तो ये तो मेरे ख्याल में आखिरी दिन है, हर रिटर्निंग ऑफिसर अपनी अकल इस्तेमाल कर रहे हैं ना सर, ये रिटर्निंग ऑफिसर एक तरह सर, दिस स्टेटमेंट दैट माय लॉर्ड हैज ऑब्जर्वेशन मेड, दिस इज वेरी क्रूशियल। देखिए अब हमारे आरओ लेवल पे हो रहा था, अब ये दूसरी बात ये ना, एट द 11th आवर भाई, देखिए अब हम ये तो नहीं कह सकते हैं कि पाकिस्तान अब सिविल जज कोटा कुछ करे, सिविल जज कराची कुछ करे, तो वो उनके पास पूरे इख्तियार हैं करें, और हो सकता है हम एक से अग्री करें दूसरे से करें, हो सकता है दोनों से ना करें, तो ये तो हर रिटर्निंग ऑफिसर एक तरह से खोजा जुडिशियल ऑफिसर है, वो भी अपना काम कर रहा है, तो वो तरीके तरीके से करेगा ना, पता नहीं क्या करेगा, किसी को इस ग्राउंड भी कह सकता है आपको रिजेक्ट ही कर देते हैं आपने, तो ये था ऑप्शन, आई एग्री जी, तो ये जरा कुछ इसकी कोई वजाहत कहीं आ रही है सर, मैं आई प्लीज एक्सप्लेन, मे आई प्लीज एंडेवर टू आंसर दिस क्वेश्चन एंड आई टेक द नेक्स्ट क्वेश्चन जी, आप ये पहले खत्म करें, मैं आपको सर मैं अपना सबमिशन दे देता हूं, हां सो बिकॉज़ माय लॉर्ड, नहीं आप चलें बताएं जल्दी करें इसका, सो इस तरह की एनोमली में माय लॉर्ड सेड कि क्या होता है, My lord, this is so the basic requirement is that if you want to contest under a common election symbol, like my lord suggests. Symbol ko aap chhod dein, mama bhi party ki wabastagi ki baat kar raha hu. You have to have these two. My lord, there are two. These two documents go hand in hand. One, a declaration, and two, a party affiliation certificate. They must match. ये लॉ का ये लॉ में लिखा हुआ है, दे डोंट मैच, इफ दे डोंट मैच, सो 67(3) सेज इफ दे डोंट मैच द ओनली अदर लीगली रिकॉग्नाइज्ड क्लासेस ऑफ इंडिपेंडेंट एंड देन दीज कैंडिडेट्स डू, ठीक है समझ गए, ये मेरा सबमिशन है, दिस इज योर रीडिंग ऑफ द प्रोविजन, दिस इज माय रीडिंग ऑफ द प्रोविजन एंड माय हंबल सबमिशन दैट दिस इज प्रोबेबली व्हाट द आरओस लॉजिक वाज, माय नहीं एक और इसमें भी हो सकता है ना सर, कि अगर वो उनको नजरियाती का कैंडिडेट डिक्लेयर कर दें, एक पार्टी का कैंडिडेट डिक्लेयर कर दें, तो एक आसान रास्ता है इंडिपेंडेंट कर दो, मतलब आप आउट भी कर सकते, कैन ही आउट अ पर्सन आल्सो, नहीं सॉरी आपका कुछ समझ नहीं आ रहा है, मैं आप क्या करना चाह रहे हो, Again, आप इलेक्शन ही नहीं लड़ सकते हो सर, एज अ बिकॉज ये किसी के साथ भी नहीं किया गया, सो ये इख्तियार है या नहीं सर, मेरे नजर में ये आरओ के पास था, बिकॉज ही कुड हैव देन द स्ट्रॉन्गर एंड द मोर सस्टेनेबल व्यू इज के ट्रीट हिम एज एन इंडिपेंडेंट बिकॉज यू आर नॉट डिसएनफ्रेंचाइज्ड, ये आपका पॉइंट ऑफ व्यू जी, बट ही कुड हैव बीन डिस्क्वालिफाइड बिकॉज ही like ladyship has said if we just go to the first and my lord when these 81 come my lord will see ke ye koi consistent wo nahi hai, there's lots of form nomination forms jisme the declaration part is blank, there's 13 of them at least jisme jo I belong to blank, ye aakhir mein se likha hai verified on oath that the contents of the above affidavit are true and correct, yes So, या तो फिर इसकी कोई सिग्निफिकेंस नहीं है या है कोई सिग्निफिकेंस सर, उसमें इन्होंने एक यू नो द लॉयरली थिंग इफ यू रीड इट रियली केयरफुली इट सेज आई एम एट प्रेजेंट, एक लिखा हुआ है आई एम एट प्रेजेंट इन पीटीआईएन, बट माय व्यू इज कि दिस इज एन एफिडेविट, व्यू को छोड़ें हम उसकी अब से अपनी व्यू, एक सवाल उठता है सर, चलें आपकी ये बात हमने मान ली ठीक है सर, बात ये आती है कभी आप इन केसेस 81 में ऐसा था कि ही गेव अ डिक्लेरेशन आई बिलोंग टू अ पर्टिकुलर पार्टी
one, and he also gave a certificate of the same particular party and did not withdraw it, and you declared that particular returned candidate as an independent? My Lord, there are cases in which the statement in the nomination form says PTI, then he all, and there is a PTI party affiliation certificate and a declaration. And there's a catch to it. But then and he withdraws. No. आपसे जो पूछा जा रहा है, please आप इस जवाब देना पहले. I'm sorry, maybe I. फिर से सुने. He gives a declaration. He gives a declaration that I belong to a particular party. He also gives a certificate of the same party that he is our candidate for this constituency. ऐसे लोग हैं. And nini. And he does not withdraw it. And you have still declared him as independent. Sir, पहले ये दिखा दें. सिकंदर साहब. ये दो conditions वाले हैं. सिकंदर साहब. Then he withdraws. मैंने आपसे एक सवाल पूछा है कि he does not withdraw and still you have declared him as an independent. Can you take us through the chart and let's examine? कोई है? साथ withdrawal के लिए date पूछ रहा हूँ. आप जवाब दे सकते हैं इसका या नहीं दे सकते हैं? जवाब तो दीजिए ना. मैं इसका जवाब chart से आपका जवाब इस चार्ट में है जो आपने खुद हमें दिया है. जी जी, लेट्स गो टू द चार्ट. ठीक है सर, इसमें सीरियल नंबर 12 देख लीजिए. सीरियल नंबर 12 पे और सीरियल नंबर 20 पे. चार्ट पे जाने से पहले एक फिगर जरा नोट कर लें सिकंदर साहब प्लीज. यहाँ पे चार्ट पे जरा फिगर नोट कर लें. फर्स्ट पेज पे कॉलम में फिगर नोट करें जरा. मैंने भी वर्कआउट किया. आपने चार्ट दिया है 81 कैंडिडेट्स का जिनको इंडिपेंडेंट सिंबल मिले जी. इसमें जरा जो कॉलम है ना, सिक्स कॉलम में आइए. स्टेटमेंट एंड नॉमिनेशन फॉर्म गिवन इन डिक्लेरेशन एंड ओथ बाय द पर्सन नॉमिनेटेड बिलोंग टू विच पार्टी. इसमें 81 में से 35 ने ये ब्लैंक रखा है जी. ये जरा नोट करें सवाल पूछेंगे जी. अगर आगे चले वो मैं दिखाऊंगा जी. अगला कॉलम है 35 ने ब्लैंक लिखा, कुछ ने लिखा पीटीआई जी, कुछ ने लिखा इंडिपेंडेंट बिल्कुल, और दो ने लिखा कि शैल बी प्रोवाइडेड एट द टाइम ऑफ सिंबल. और दो ने सर दो टिकट दिए. अगर आगे चले प्लीज कंटिन्यू करें इसको. अगले कॉलम में आइए. अगले कॉलम में है सर्टिफिकेट ऑफ पार्टी एफिलिएशन अंडर सेक्शन 66 ऑफ द इलेक्शन एक्ट 2017. इसमें 81 में से 48 ने इसको निल रखा. 48 ने. अब आगे चलते हैं. अगले कॉलम में आइए. स्टैट्यूटरी डिक्लेरेशन एफिडेविट अकंपनिंग सेक्शन 66 सर्टिफिकेट. ये 65 ने निल रखा. आगे चलें. रिटन एप्लीकेशन टू आरओ फॉर अलॉटमेंट ऑफ सिंबल टू कंटेस्ट इलेक्शन एज इंडिपेंडेंट कैंडिडेट. ये भी 65 ने कुछ नहीं लिखा. Yes. ब्लैंक. Yes. फिर सिंबल 81 को इंडिपेंडेंट अलॉट हुए जी. तो ये मैनिफेस्ट नहीं करता कि पीटीआई के कैंडिडेट्स का नॉन सीरियस एटीट्यूड था इलेक्शन के दिन? सर ये if I may not, can I use the word confused at least at the very least? इसमें 12 and serial number 12. But sir, Mr. Jesse, that is the answer to my question. सिकंदर साहब आप तसल्ली रखें, आप एक एक सवाल का जवाब. मैंने देखे serial number 12 और 20 पे तो दोनों ही PTI हैं. Declaration में भी PTI है, ticket भी PTI का है जी. और फिर आखिर में ये वो contest. अगर एक ये जो दो my lord ने जो जिक्र किया दोनों अगर मैच कर रहे हैं जी, तो फिर आप उसको कंफ्यूज कर रहे हैं सिंबल से. उसको हम पीटीआई क्यों ना तसव्वुर करें? ये सवाल है. जैसे 12 नंबर वाला है ना, 12 में तो 12 में उसमें आपने लिखा पीटीआई. सिर्फ सिकंदर साहब, लेकिन डिक्लेरेशन भी है. देखिए दो बातें ना, डिक्लेरेशन भी आ गया और सर्टिफिकेशन भी आ गया. बिल्कुल. तो इसको क्यों ना पीटीआई कैंडिडेट तसव्वुर किया जाए सर? बिकॉज अगले कॉलम में एट सीरियल नंबर 1, दिस इज माय आंसर सर, एंड आई एम सॉरी इफ आई एम. आपका आंसर है, फिर आप सिंबल से कनेक्ट कर रहे हो ना इसको. अगर इधर देखें, इधर उनके नॉमिनेशन पेपर में सर्टिफिकेट में कोई तजाद नहीं है, वाजे है. बट देन दे चेंज देयर पोजीशन. एक सेकंड ठहर तो जाइए ना, आप तसल्ली रखें ना. वो चेंज नहीं कर रहे हैं, वो फिर पोजीशन आप चेंज कर रहे हैं. वो वाली आपकी बात सही है, जहां आप एक ये दे रहे हो एक ये दे रहे हो. मैं क्या करूं, मैंने तुम्हें बचा लिया, मैंने इंडिपेंडेंटली आया, चलो भाई तुम बच गए. एक दूसरा है कि वो नॉमिनेशन पेपर भी लिख रहा है और सर्टिफिकेट भी ला रहा है उसी पार्टी का, जो भी पार्टी है. तो उसको आप उस पार्टी का क्यों नहीं तसव्वुर कर रहे हैं? सिंबल एक अलग चीज है, समझने की कोशिश करें. वो एक अलग चीज है.
आप उसको मिक्स अप कर रहे हैं बार बार, वो आप उस पर बेशक वो उसको आप सिंबल आप चले सिंबल भी दूसरा देते हैं, मगर उसको तसव्वुर फिर भी किया जाएगा कि वो पीटीआई का है। तो ये किसी को क्या मैथ करके हमें टोटल बता, आप समझे मेरी बात, आप मेरी बात आप समझ गए, आप मेरी बात समझ गए, वो तो आप बार बार जाएंगे कि वो यस आई माय लॉर्ड ऑल आई हैव टू से मैं बार बार